अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपको भी मुसलसल खांसी जिसकी वजह से फेफड़ों में बलगम का जम जाना या सीजनल एलर्जी जिसकी वजह से नाक बंद होना, सांस में दुश्वारी होना, छींके आना या आंखों से पानी आना, तो उसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ है पल्मोनल सिरप। आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्तेमाल की बात करें तो रोज़ाना आपने 2 चम्मच सुबह दोपहर शाम आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके इस्तेमाल के लिए आपने हाफ गिलास नीम गर्म पानी में 2 चम्मच ऐड करें। और इसके इस्तेमाल के साथ आपको गनूदगी या नींद आना एक मामूल की बात है, जो कि आपने इससे परेशान नहीं होना। अगर इसकी स्टोरेज की बात हो तो आप इसको 30 डिग्री सेंटीग्रेड रूम टेम्परेचर पर आप इसको स्टोर कर सकते हैं। किसी भी इमरजेंसी की सिचुएशन में या मेडिकल गाइडेंस के लिए आप अपने करीबी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं।